8 नवंबर 2014 सिक्स्थ वर्ल्ड आयुर्वेदा कांग्रेस एंड आरोग्य एक्सपो का तीसरा दिन। मेडिकल प्लांट्स और फॉरेस्ट्री सेक्टर के इंटीग्रेशन पर हुई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, आयोजित हुआ आयुर्वेद का क्विज कॉन्टेस्ट, एक अनोखी आयुर्वेदिक प्लांट्स एग्जीबिशन ने जगाई उत्सुकता। सिक्स्थ वर्ल्ड आयुर्वेदा कांग्रेस का तीसरा दिन बेहद महत्वपूर्ण था, क्योंकि इस दिन का उद्देश्य था आयुर्वेद मेन स्ट्रीम ट्रीटमेंट में शामिल हो और जन साधारण तक पहुंचे आयुर्वेद के फायदे। सिक्स्थ वर्ल्ड आयुर्वेदा कांग्रेस एक प्लेटफॉर्म बन गया जहां नजर आए जाने माने विशेषज्ञ। इन सभी ने आयुर्वेद और स्वास्थ्य चुनौतियों पर अपने विचार और रिसर्चेस शेयर किए। To become a teacher, it is not a simple task, and you have to take over several roles to deliver lectures, theory lectures, practical lecture, bedside lecture. So it is a complex, and our postgraduates should be trained to handle this situation. Now I request Dr. Kuldeep Raj Kohli, who is coming from Mumbai. The scope of Ayurveda is now well defined. I mean, we don't look for very effective anti-infective agents. We have limited ourselves to NCDs. I mean, the public and the bureaucrats have now understood that NCD is probably the domain for Ayurveda. Through this forum, I'll request the CCIM also to at least pass a verdict for the universities that at least 25% of the PhD researches should happen on the basic principles of Ayurveda. I pass on now to Shri Darshan Shankar ji. We need to immediately reform, therefore, the national system of medical education, medical research, the legal and regulatory framework for medical practice. Because if integrative healthcare is the future of medicine, integrative healthcare is not going to happen unless we bring in reform in education, in research, and in the legal and regulatory framework. Now, Dr. Vanita Kumar, who is the president of CCIM. Our existing curriculum is totally an exam-centric one. I want it to convert into a patient-centric. It should be a patient-based learning system, not only for the exam. When a teacher comes, he always wants to cover the syllabus, train the students for internal assessment, put him in the exam, and he wants to have 100% result of the subject, what he is teaching, and take the credit to him. I have to change this traditional method into a competency-based education curriculum. That will be my next task. Speaker, Dr. Gopal Vasisth, who is a co-chairperson in this session. What is the core competency of Ayurveda? And to me, it is the health, protection, preservation, rejuvenation. And this competency is completely lacked in the allopathic system of medicine. And this is the only system, in my judgment, that has the world, in the world, that understands and addresses the health. I believe that gradually Ayurveda is getting globalized. Now, Ayurveda is a science. Science is always global. It is not local. Unless Ayurveda spreads all over the world, nobody will know that. They will say that this is a culture, this is a tradition, and all kinds of things. So there's a need of globalizing the whole idea of Ayurveda, not only drugs, also more importantly, more the science of Ayurveda should be known to everybody, and things are growing. इन गणमान्य अतिथियों को मोमेंटम प्रदान करके सम्मानित किया। वी आर थैंकफुल टू द लर्नेड एमिनेंट एक्सपर्ट्स who are strong proponent of advancement of Ayush education research for their comprehensive speech, which brought new insight
on the subject. इस सम्मेलन में जहां आम लोगों को आयुर्वेद के विषय में ज्यादा से ज्यादा जानकारी मुहैया कराई गई, वहीं आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स और ब्रांड्स को भी जन साधारण तक पहुंचाने का मौका भी मिला। इस तरह का जो एग्जीबिशन है उससे लोगों को ये जानने का मौका मिलेगा कि हम किस तरह से एक नेचुरल वे से हेल्दी रह सकते हैं। आयुर्वेद इज इंपॉर्टेंट बिकॉज़ इट्स यू हैव टू टेक केयर बॉडी माइंड एंड सोल। यहाँ पे लोगों का आना, परिवार के साथ आना, ऐसा बताता है कि उनकी आस्था जो है हमारी भारतीय चिकित्सा पद्धति और परंपरा में और गहरी हो रही है। आयुर्वेद लोगों के लिए बिल्कुल आयुर्वेद लाइफ ऑफ साइंस है। यहाँ पे सिर्फ लोगों का ट्रीटमेंट ही नहीं होता है, लोगों के लिए तरह तरह की चीज़ों के बारे में बताया गया है कि आपकी लाइफस्टाइल कैसी होनी चाहिए, आपको कैसे जीवन कैसे आपको व्यतीत करना है, कैसे रहना है, कैसे खाना है। एक्चुअली एक्सपर्ट होते ही रहना चाहिए, वैसे ये 2 साल में होता है लेकिन पर ईयर हो तो काफ़ी अच्छा है। मैंने कुछ खरीदे भी हैं चीज़ें प्रोडक्ट्स आयुर्वेदा की एंड आई एम गोइंग टू यूज़ देम। Also, the morale and of the most Ayurvedic practitioners or people who graduate BAMS or even MD Ayurveda, morale is not that high. To boost that morale of Ayurvedic practitioners, to promote confidence among general clientele and therapists that no, there is certain research happening, there are companies who are promoting quality products as well, and that will be an achievement for these expos. ये जो अटेंशन मिली है मीडिया की, सेंट्रल गवर्नमेंट की, स्टेट गवर्नमेंट्स की, ये आयुर्वेद को शायद एक आगे एक अच्छे पायदान पर ले जाएगी, ऐसा हमारा मानना है। सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का आभारी हूँ कि उन्होंने ये हर साल, हर 2 साल से एक्सपो का आयोजन करते रहते हैं। मैं बेंगलोर, भोपाल, जयपुर जितने भी एक्सपो सब में मैंने अटेंड किया है। आज हम प्रगति मैदान दिल्ली में हैं। इस एक्सपो से सर काफ़ी फायदे होते हैं, जैसे हमारी सप्लायर मिलते हैं एक्सटेट के, तो मैं गिने चुने सप्लायर्स के नाम आते हैं। एक्सपो में आने से काफ़ी कंपनीज है जो एक्सपो में इकट्ठी हो जाती है, मिल जाती है, अच्छे सप्लायर मिल जाते हैं, अच्छे हमें थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग के लिए बड़ी कंपनी मिल जाती है जो सिर्फ ब्रांडेड लोगों की ही जाती है, छोटी कंपनियों से नहीं मिल पाती है। तो एक ही छत के नीचे सभी का एक सिस्टम मिलना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। इस एक्सपो में हम लोग वो प्रमोट करते हैं, डाबर एक सीरियस आयुर्वेदिक कंपनी है। इट्स नॉट ओनली च्यवनप्राश कंपनी, नॉट ओनली दंतमंजन कंपनी, वी आर ए बहुत ही सीरियस शास्त्रोक्त आयुर्वेदिक ग्रंथों का दवाई बनाने वाली कंपनी है। करीब डाबर में 400 से ज़्यादा प्रोडक्ट्स है हमारा मेडिसिन्स, वो मेडिसिन्स को हम लोग इस एक्सपो के द्वारा प्रमोट करना चाहते हैं और लोगों के द्वारा हम लोग इसको आगे ले जाना चाहते हैं। तो मेन ऑब्जेक्टिव हमारा इस एक्सपो से यही था और हम चाहते आगे जाते हुए लोगों का, डॉक्टर्स का, पर्टिकुलरली आयुर्वेदिक डॉक्टर्स का, वैद्यों का परसेप्शन जो है वो डाबर बहुत ही सीरियस कंपनी है आयुर्वेदिक का प्रोडक्ट्स का क्वालिटी मेंटेन करने के लिए, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है इस एक्सपो से। तो ऐसे प्लेटफॉर्म से आगे कुछ चीज़ें नॉलेज गेन होती हैं, कुछ कंपनीज की अच्छी अच्छी मेडिसिन हैं वो लोगों को पता लगती हैं, कुछ अवेयरनेस मिलेगी। हर कंपनीज वालों ने अपने कैंप्स लगाए हुए हैं, अपने डॉक्टर्स बैठाए हुए हैं, वो शेयर कर रहे हैं उस चीज़ को, तो एक अच्छा इनिशिएटिव है। इसको और लार्ज स्केल पे किया जाए और नेशनल लेवल पे डिफरेंट और आयुष ने काफ़ी मतलब इस चीज़ के ऊपर किया और कर रहे हैं, मतलब इस वेरी गुड स्टेप ऑन देयर बिहाफ। जीवा जीवस्य जीवनम, जो जीव है, जितने भी जीव जंतु हैं उनका जो लिविंग फोर्स है, एक तरह से कहें जो लाइफ देता है, उसको हम जीव बोलते हैं। तो हमने जब ये नाम रखा अपने इंस्टीट्यूट का या अपने कंपनी का, तो हमारा उद्देश्य ये था कि जितने भी जीव हैं इस पृथ्वी के ऊपर उनके सभी के कल्याण के लिए हम कुछ कार्य करें। हमने पूरा जीवा में जो हमारा तथ्य है वो है ट्रीटमेंट, हमने शोकेस किया है। सबसे यूनिक चीज़ हमारे पास यहाँ पर है वात पित्त कफ टेस्ट। कोई भी विजिटर है यहाँ पर आकर ये जान सकता है कि आयुर्वेद के अनुसार उसकी प्रकृति क्या है, वो वात प्रकृति का है, पित्त प्रकृति का है या कफ प्रकृति का है। हमने एक ऐसी एप्लीकेशन बनाई है जिसमें आपको कुछ क्वेश्चंस आंसर करने हैं और आंसर करने के बाद आप पता लगा सकते हैं कि आपकी प्रकृति क्या है, प्रकृति के अनुसार आपको क्या खाना चाहिए, कैसा रहन सहन रखना चाहिए, ये पूरी एडवाइस दे रहे हैं हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टर्स, जीवा आयुर्वेदा के डॉक्टर्स। स्टॉल्स की सफलता और लोगों की बढ़ती भीड़ को देखकर सभी खुश थे। 6th वर्ल्ड आयुर्वेदा कांग्रेस में आयोजित हुई आयुर्वेदिक प्लांट्स और पोस्टर्स की एक विशाल एग्जीबिशन जिसमें लोगों की गहरी दिलचस्पी नजर आई।
मेडिकल प्लांट्स और फॉरेस्ट्री सेक्टर के इंटीग्रेशन पर हुई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस। कि 15 to 20 years we have to plant. I think we are through from 7-8 to. So in economic terms, it will never be viable. सम्मेलन का तीसरा दिन काफी दिलचस्प बन गया जब आयुर्वेद को करीब से जानने और अपनी नॉलेज को परखने के लिए जानी मानी कंपनी धूत पापेश्वर ने ज्योतिषमती नामक एक क्विज कॉन्टेस्ट आयोजित किया। फर्स्ट क्वेश्चन, द करेक्ट टाइम फॉर रात्रि भोजन एज पर भाव प्रकाश इज डैश प्रहर ऑफ रात्रि चतुर्थ तृतीय द्वितीय और प्रथम। प्रथम प्रहर। योर आंसर इज करेक्ट। Get 20 marks. Which of the following disorder is not mentioned by Charak that can be expected on Snehapan being administered at night in Shita Ritu? Options are Ana, Pandu, Kamala or Shula. Shula. I'm afraid it's wrong. The correct answer is Kamala. इस क्विज कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहे स्टूडेंट्स के साथ ही क्विज देखने आए पब्लिक का जोश देखते ही बनता था। आयुर्वेद के इस विशाल कन्वेंशन को देखकर सभी स्टूडेंट्स बेहद उत्साहित नजर आ रहे थे। इस कन्वेंशन के प्रति जहां भारत का जोश देखते ही बनता था, वहीं दुनिया भर के देशों से आए एक्सपर्ट्स ने भी स्टूडेंट्स के साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए। मुझे यहाँ पे आके बहुत अच्छा लग रहा है। एक्चुअली यहाँ पे हमारी आयुर्वेद को काफी प्रेफरेंस दी गई है, बताया गया कि आयुर्वेद के क्या क्या इम्पोर्टेंस है। अलग अलग फील्ड से लोग यहाँ पे आए, अलग अलग जगह से वर्ल्ड वाइज यहाँ पे लोग आए देखने के लिए कि आयुर्वेद में बेसिकली है क्या क्या। आई एंजॉय इट वेरी मच एंड आई एंजॉय इवन द एक्सपो नो द Arogya because it's in a very nice building this time and it's very much organized, looks all very pretty. And the talks and the discussions, it's all excellent. Actually, we are feeling very glad to see how Ayurveda is covering the research topics and बहुत सारा यहाँ पे material ऐसा है कि देख के ऐसा लगता है कि हमारा future not in danger. I see this Congress will be would promote Ayurveda over the world. हम यहाँ पे आए तो हमें लगता है कि हाँ आयुर्वेदा में कुछ है, लेकिन एक बार जब हम एडमिशन लेते हैं उस टाइम पे बिल्कुल ये मिलता है कि कुछ भी नहीं है, फ्यूचर डिस्ट्रॉय हो जाएगा। लेकिन जब सेमिनार्स अटेंड करते हैं, कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, तो वहाँ पे लगता है कि आयुर्वेदा बहुत कुछ इम्प्रूव कर रहा है और आगे कर भी सकता है, और हम इसमें खुद अपना चाहेंगे कि हाँ हम कुछ करें। All of us and all of these people have this deep interest in understanding Ayurveda and to promote the growth of Ayurveda in Europe. So this is the reason why we are here and we are very excited to be here and to be meeting with all these students and all the young people who are following Ayurveda. Mujhe sabse pehle to bahut excitement thi yahan aane se pehle aur yahan pe aake mujhe bahut zyada excitement ho rahi hai. Sab kuch yahan pe sab kuch acha acha sa hai. Alag alag companies aayi hain. Oh, I think it's very fascinating exhibition because we can see at one place the variety of all the Ayurveda companies. And I think one can also see that it is now more professional than 10 years or 20 years before. The real value to us in the West is to have the exchange between how India, how Ayurveda is practiced here in India versus how we can interpret that and bring it to the West. 6th World Ayurveda Congress में आयुर्वेद से जुड़ा हर पहलू शामिल था। इस मौके पर आयुर्वेदिक बुक्स में भी लोगों की रुचि नजर आई। इस सम्मेलन में आए लोगों ने जाने माने आयुर्वेद एक्सपर्ट्स से सेहत संबंधी समस्याओं पर परामर्श लिए। आयुर्वेदिक थेरेपीज के डेमोन्स्ट्रेशन भी आयोजित हुए। सो आवर मेन फंक्शन इज टू मेक अवेयरनेस पीपल्स एंड द न्यू कमिंग जनरेशंस द इंपॉर्टेंस ऑफ आयुर्वेदा सिंस द पैथी आर देयर थ्री पैथीज यूनानी आयुर्वेदा एंड एलोपैथिक्स इज वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड ए गुड कांग्रेस A lot of people have come, almost all important people have come here. It's a good interaction. Conference will give a footsteps for development of a global the science of Ayurveda, full science of Ayurveda in the world. We are attending this excellent conference since last 2 days and we are enjoying the academic deliberations here in this conference. They are extremely well organized and we are very happy about that. Yeah, this is a kind of a kumbh for Ayurveda.
and I think everybody in the country wants to be a part of it, and what I see is the attendance is huge, the organization is excellent, and people are being attended very well. There are so many sessions going on. ये बहुत बहुत बड़ी बात है. आयुर्वेद के बारे में इतना बड़ा आयोजन हो सकता है इसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता. So in my opinion, this is the only platform that is really contributing to the scientific rigor and showcasing the talent within the sector. Ayurveda is known to the world as preventive and promotive medicine. Now is the right time where we should look at the curative aspects of Ayurveda using modern technology. Hausle kuch aur mazboot hue the aur josh aasman chhu raha tha chauthe din yani 9 November ke liye, क्योंकि इसी दिन सम्मेलन में मुख्य अतिथि के रूप में पधारने वाले थे देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी. यही वजह थी कि सभी उत्सुकता से सम्मेलन के चौथे दिन का इंतजार कर रहे थे.